सो रात के बज रहे थे 9 और मैं खेल रहा था द फॉरेस्ट और मामा जी का लड़का आया हुआ था। वो बोला भाई मुझे तो आज चिकन ही खाना है। तो ये बात सुन के मेरे मन में भी लालच आ गया और मैं उठा और मैंने बोला चल भाई चलते हैं। मुझे भूख भी बहुत ज़्यादा लग रही थी क्योंकि मैंने अभी खाना नहीं खाया था। तो बोले उठाया और हम चल दिए मार्केट की तरफ। रात काफ़ी हो गई थी इसलिए मार्केट काफ़ी हद तक बंद हो चुकी थी, लेकिन ट्रैफिक फिर भी बहुत ज़्यादा था। तो हम बचते बचाते ट्रैफिक से पहुंच चुके थे मीट शॉप पे। वहाँ पे हमारा ऑर्डर लगा हुआ था, पहले ही घर से चलने से पहले ही हमने फ़ोन कर दिया था। लेकिन गर्मी बहुत हो रही थी तो मैंने सोचा कि चलो फ्रिज में बैठ जाते हैं, लेकिन तब तक हमारा मीट पैक हो चुका था। और फिर हम चल दिए घर की तरफ बातें करते हुए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय बाय।